हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शौकत और आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ SBL कंपनी का स्टोबाल काफ सिरप के बारे में। यह स्टोबाल काफ सिरप SBL वर्ल्ड क्लास होम्योपैथी कंपनी का मेडिसिन है। इसका जो इंडिकेशन है ड्राई एंड प्रोडक्टिव काफ, स्मोकर्स काफ, cough associated with laryngitis, bronchitis and tracheitis, यानी ड्राई कफ हो, ज़्यादा स्मोक करने के कारण गले में खिचखिचाहट के कारण में हो सकता है। गले में जो निकोटीन जम के इरिटेशन होते हैं उसके लिए स्मोकर्स कफ उसको बोला जाता है। कफ एसोसिएटेड विद लैरिंजाइटिस, गले में दर्द के साथ ब्रोंकाइटिस, ट्रैकियाइटिस, गले के दर्द, ब्रोंकाइटिस गला में दर्द, ट्रैकिया में दर्द, किसी भी दर्द के साथ अगर कफ हो तो ये दवाई अच्छी काम करते हैं। इसका डोज है 5 ml, यानी 1 टीस्पून फुल आपको दिन में 3 से 4 बार लेना है। और अगर छोटे बच्चा हो तो आप उसको आधा चम्मच दिन में 4 बार दे सकते हैं। इसका कोई भी कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं है, ना ही तो ये लेने से आपको ड्राउजीनेस फील होगा, नींद आएगा, ना ही आपको ये कोई हैबिट होगा। ये एक सेफ कफ सिरप है। कुछ कफ सिरप होता है जो लेने से सर दर्द होता है, साइड इफ़ेक्ट होता है, नींद जैसा आते हैं, ड्राउजीनेस आते हैं, या खांसी को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देते हैं, सुखा देते हैं। लेकिन ये ऐसा नहीं करेगा। ये एक ही साथ में ड्राई और मॉइस्ट कफ दोनों के लिए ही काम करेगा। इसके इंडिकेशन में बहुत सारी दवाई मिला के बना हुआ है। पाल्सेटिला नाइग्रेस है, ड्यूमेक्स क्रिस्पस है, जास्टिशिया इपिकाक है, स्पॉन्जिया टोस्टा, स्टिक्टा पाल्मोनारिस, कॉकस कैक्टाई, ड्रोसेरा रोटिफोलिया, इफेड्रिया वल्गारिस, पाइपर नाइग्राम, जिंजिबर ऑफिसिनालिस, पॉलीगेनम सेनेगा, ओसिमम सैंक्टम, ब्लाटा ओरिएंटलिस, बाल्साम पेरू। ये सारे के सारे दवाई 3x पावर में ड्रोसेरा मादर टिंचर में, ड्रोसेरा एफिड्रिया, पाइपर नाइग्राम, जिंजिबर ऑफिसिनालिस, ब्लाटा ओरिएंटलिस, ये 6 दवाई मदर टिंचर में और पहले 7 दवाई 3x में, यानी कुछ 3x पावर में और कुछ मदर टिंचर फॉर्म में मिला के बनाया गया है। और उसका MRP है 135 रुपीज़। और मैन्युफैक्चर क्या है? SBL प्राइवेट लिमिटेड। ये SBL कंपनी का ही बना हुआ उसी का प्रोडक्ट है, SBL स्टोबाल काफ सिरप। बहुत ही अच्छे पैकेजिंग में आते हैं, बहुत ही अच्छी दवाई है। मैं आपको ये खोल के दिखाता हूँ ये शीशी कैसा होगा। ग्लास की बोतल में आएगा आपको। इस टाइम में जो हॉट सीजन में ज़्यादातर सर्दी खांसी हो रहा है, कभी ड्राई कफ, कभी खांसी का साथ साथ कफ निकलता है, गले में इरिटेशन होता है, सारे के सारे का केस में यह स्टोबाल काम करेगा। आज के लिए इतना ही। थैंक यू।